26 दिसंबर 2004 को बहरे हिंद में इंडोनेशिया के जजीरे समाट्रा में समंदर के नीचे शदीद जलजला आया, जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर तकरीबन 9 थी। इस जलजले से जन्म लेने वाले सुनामी की 100 फीट बुलंद लहरें जहां भी गईं, तबाही और बर्बादी की नई दास्तानें रकम हुई। इस सुनामी को तारीख की चंद तबाहकुन तरीन कुदरती आफात में शुमार किया जाता है। इससे बहरे हिंद के साहिलों पर मौजूद ममालिक बुरी तरह मुतासिर हुए, जिनमें ज़्यादा नुकसान इंडोनेशिया, श्रीलंका, भारत, थाईलैंड, म्यांमार, मालदीव और मलेशिया में हुआ। एक अंदाजे के मुताबिक सुनामी से 2,30,000 अफराद हलाक, 45,000 लापता, जबकि तकरीबन 17 लाख अफराद बेघर हुए।